तो दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी लोगों का आज की कैंपिंग वीडियो में। तो फाइनली बहुत समय के बाद जो है एकदम प्रॉपर कैंपिंग पे जा रहा हूँ मैं। तो वो भी आज सोलो जा रहा हूँ मैं। तो आई एकदम बुरी हालत हो रखी है मेरी अभी, क्या ही बताऊँ। क्योंकि अगर मैं आपको दिखाऊँ ना ट्रैक, तो सबसे पहले आप ये देखो भाई, इतनी स्टीप चढ़ाई हमें चढ़नी है भाई साहब। इसको क्लाइंब करके ही हमें एक अच्छी सी लोकेशन मिलने वाली है। तो भाई अभी बहुत ज़्यादा हालात टाइट होने वाली है। हवा काफ़ी ज़्यादा प्यारी चल रही है, एकदम सुकूनदेह हवा चल रही है। पर यही हवा जो है बाद में हमारी परेशानी का कारण बनने वाली है। क्योंकि जैसे ही दिन ढलेगा तो ठंड अल्टीमेट बढ़ने वाली है भाई साहब। ढूंढते हैं हम अच्छी सी लोकेशन। तो अभी हम करते हैं ट्रैक और उसके बाद ढूंढते हैं कोई अच्छी सी लोकेशन। तो यार कितने ब्यूटीफुल माउंटेन है। स्नो कैप माउंटेन देख सकते हो कितने सुंदर लग रहे हैं। तो दोस्तों अब मैं चलता हूँ। काफ़ी ज़्यादा भारा बैग है। तो दोस्तों अगर आप वो पीक्स देख पा रहे होंगे, तो ये पीर पंजाल रेंज की पीक्स है, देख सकते हो। इन पे कितनी ज़्यादा बर्फ़ है। आय हाय हाय, ज़बरदस्त। तो इन पे जो है अभी काफ़ी समय तक ये जो है ये बर्फ़ रहने वाली है। तो उसी साइड एरिया में जो है महू भी पड़ता है वहीं कहीं पे। तो मुझे पता नहीं है क्योंकि मैं अभी तक वहाँ पे गया नहीं हूँ। तो इंशाल्लाह कभी जाएंगे हम कैंपिंग करने नाइट, तो तब एंजॉय करेंगे। तो तब मैं आपको दिखाऊंगा। बस ये चढ़ाई ख़त्म हो गया भाई। तो दोस्तों काफ़ी देर के बाद जो है आज मैं जा रहा हूँ कैंपिंग पे। तो भाई अभी मैं दिखाता हूँ आपको अभी मैं किस लोकेशन पे हूँ। ये कुछ व्यू है यहाँ से अपना हंसराज पीक, और ये आ गया चोटियन। हाय हाय क्या ही सुंदर लग रहे हैं। तो चलते हैं अभी हम अपनी लोकेशन की तरफ। हाय हाय हाय। तो दोस्तों अभी हमें बर्फ़ देखने को मिल चुकी है। तो यहाँ से एकदम नीचे भी देखोगे आप बर्फ़ ही बर्फ़ है। इस साइड को सारी पिघल गई है, पर इस वाले एरिया को ये यहाँ पे खास धूप पड़ती नहीं है, इसलिए यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बर्फ़ है। तो आज की कैंपिंग यहीं पे होगी हमारी। तो दोस्तों ये है अपनी आज की लोकेशन। तो मैंने डिसाइड किया आज मैं कैंपिंग यहाँ पे करने वाला हूँ। और ये व्यू देखो सामने, खूबसूरत बर्फ़ से ढके हुए पहाड़ों का नज़ारा। और ये यहाँ पे आज हमारी कैंपिंग होगी भाई साहब। और ये सूरज भी देख सकते हो, ऑलमोस्ट आफ्टरनून हो चुका है। आय हाय हाय, और वहाँ से पिघल चुकी है स्नो। ऑलराइट दोस्तों, तो अभी मैं पहुँच चुका हूँ अपनी आज की कैंपिंग लोकेशन पे। तो आज की कैंपिंग इस लोकेशन पे होने वाली है, इस खूबसूरत सी लोकेशन पे। तो चलिए अभी फटाफट हम जो है टेंट पिच करते हैं। और उसके बाद क्योंकि देख सकते हैं हवाएं भी चलने शुरू हो गई है यहाँ पे भाई। रात को काफ़ी ज़्यादा ठंड होने वाली है भाई। तो एक तो मैं अकेले होने वाला हूँ इस जगह पे। तो
सोलो नाइट कैंपिंग करने वाला हूँ, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा एडवेंचर होने वाला है। जो सामने जो पहाड़ों का व्यू नज़र आता है ना भाई, क्या ही बताएं यार। तो चले पहले पहले इस बारी से बैग को मैं डालता हूँ यहाँ पे। अब क्या करेंगे, ये हो गया। तो दोस्तों मुझे इसी चीज़ का डर है, वो है यहाँ पे बस हवा नहीं चलनी चाहिए। अगर हवा चलेगी तो एक तो ये जो टेंट के हुक है वो भी नहीं मैं लगा सकता हूँ इधर, क्योंकि बर्फ़ है। तो बस हवा नहीं चलनी चाहिए, हल्की फुल्की हवा आ रही है, पर अगर इससे ज़्यादा आए तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होने वाली है। तो दोस्तों अभी मैं सोच रहा हूँ, तो हवा काफ़ी चल रही है, तो मैं सोच रहा हूँ ये वाले स्ट्रिप जो है मैं बांध देता हूँ, क्योंकि नीचे वाले तो हम लगा नहीं सकते हैं, तो ये ऊपर वाले ही लगाते हैं। ऊपर वाले बांध लेते ताकि हल्की फुल्की हवा आए तो इससे थोड़ा सेफ हो जाएगा, क्योंकि ऐसे टेंट उड़ने का खतरा भी है, क्योंकि किसको पता है रात में कैसी हवा चलेगी। और विंटर में काफ़ी ज़्यादा हवा चलती है यहाँ पे, तो इसलिए ये सेफ रहेगा कि हम जो है यहाँ पे इनको बांध दें, क्योंकि रात के लिए ये टेंट ही हमारा सब कुछ है, और इसकी हिफाजत यानी कि हमारी हिफाजत पहुँचेगा वो पहुँच जाएगा। और चारों साइड लग चुके हैं, अभी डालते हैं सामान को अंदर। ऑलराइट दोस्तों, अभी जो है प्रॉपरली टेंट जो है सेटअप हो चुका है। तो अभी क्या करूँगा, मैं आसपास से लकड़ियाँ लाता हूँ, और क्योंकि अभी रोशनी है तो अभी लकड़ियाँ लाना आसान रहेगा, रात में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होने वाली है। तो यहाँ से ऊपर चलता हूँ मैं लकड़ियाँ ढूंढने, और बस लकड़ियाँ मिल जाए हमें। ये कुछ है यहाँ पर लकड़ियाँ, थोड़ी सी गिली होगी पर इन्हों काम चल जाएगा, क्योंकि जब सूखी लकड़ियाँ जलेगी ना फिर उसके ऊपर ये गिली लकड़ियाँ भी चल जाएगी। ये यहाँ पे ये जो देख सकते हो ये भी सूखी होगी, तो इनको मैं यहाँ से भी सूखी लकड़ियाँ निकालता हूँ कुछ।
आय हाय हाय। तो अपनी लकड़ियाँ भी आ चुकी है। ओ नो, बुझ गई। भाई भाई, ये तो काफी काम की चीज निकली। इस ट्राइपैड को भी हम निकाल देते हैं। ये आ गया चाकू। तो क्यों ना मैं जब तक यहाँ पे चॉपिंग वगैरह कर लेता हूँ, तब तक मैं जो है चावल लगा लेता हूँ, तो तब तक चावल भी बन जाएंगे। तो या ये सही रहेगा। तो मैं पहले चावल लगा लेता हूँ, फिर तब तक मैं जो है चॉपिंग वगैरह कर लेता हूँ। तो चलिए पहले चावल लगाते हैं। परफेक्ट, ये आ गया चावलों के लिए पानी। तो अभी मैं जलाता हूँ आग। या बस। काम जो है मैं बिल्कुल नहीं फैलाने वाला हूँ यहाँ पे। जो भी अपना कूड़ा करकट रहेगा वो मैं साथ लेने वाला हूँ घर। और आपने भी यही कोशिश करनी है, जब भी आप कहीं जाओ, पार्टी वार्टी करने जाओ जंगल में, तो नेचर को गंदा नहीं करना है। अगर कुदरत ने उसको इतना खूबसूरत बनाया, तो हम कौन होते हैं उसको गंदा करने वाले। तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो यार क्या ही बताऊं मैं यार, ये लकड़ियाँ गिली है और ये बार बार बुझ जा रही है आग। अकेले ही मैं कभी इधर जाता हूँ कभी उधर जाता हूँ। अभी कंप्लीट। तो अपने चावल भी बनने वाले हैं बस। तो चावल दोस्तों बनने वाले हैं, पर तो दोस्तों अब चावल भी बनने वाले हैं, बस थोड़ा सा लगने वाला है इनको। दोस्तों इन लकड़ियों ने मुझे बहुत ज़्यादा तंग लाया है भाई, ये जल रही नहीं है, गिली है। फिलहाल अभी तक तो उतनी ठंड नहीं है। जैसे सूरज ग्रूब हो जाएगा बाद जो टेम्परेचर बहुत ज़्यादा डाउन होने वाला है। दोस्तों अपने चावल जो है पक चुके हैं, तो अभी हम बनाते हैं सब्जी।
तो आ गया, ये आ गया हमारा सारा कुकिंग का सामान। ये आ गया प्याज, आ गया लहसुन, के बाद ये आ गया आलू। तो अभी जो है मैं इसको लगभग कोई 10-15 मिनट के लिए पकाने वाला हूँ इनको। अभी हल्का सा पानी डालते हैं इसमें। अरे हाय, ये तो जल गए हैं भाई साहब। एक साइड तो मेरे जहन से निकल गया कि मैंने जो है आलू भी डाले हुए थे। आय हाय, ये तो आधे एक साइड से तो जल गए हैं। हाय, इनका अलग ही टेस्ट होता है भाई साहब। तो अभी हम इसमें डाल देते हैं इनको। ऑलराइट गाइस, तो अभी देख सकते हो इनमें कलर आ चुका है। तो अभी डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर, के बाद लाल मिर्च, नमक, जीरा पाउडर, आलू बढ़िया से, किसौरी मेथी भी ऐड कर लेते हैं। अब इसको दे देंगे ढक्कन और ये अपनी सब्जी बनती रहेगी। भाई यार कितना खूबसूरत सनसेट है यार, मेरी लाइफ का सबसे खूबसूरत सनसेट है ये। हाय हाय, काफ़ी ज़्यादा ठंड हो गई है अभी भाई। तो अभी चलते हैं हम अंदर और हाय हाय हाय, क्या बताऊं भाई साहब, ठंड कितनी है यार। तो दोस्तों अभी इतनी ज़्यादा ठंड है ना भाई, क्या ही बताऊं। तो मैंने टोपी शोपी भी पहन ली है। अभी जो है मैं डिनर करने वाला था, पर ठंड इतनी है क्या बताऊं, टेंट के अंदर भी इतनी ज़्यादा ठंड हो रही है। तो मैंने इससे पहले स्लीपिंग बैग खोलते हैं और स्लीपिंग बैग में सो जाते हैं, फिर उसके बाद करते हैं डिनर। एक तो दोस्तों ये बर्फ़ के ऊपर मैंने टेंट लगाया, तो इसकी वजह से यार ठंड हो रही। हाय हाय हाय, तो अब क्या है, हम अच्छे से दोस्तों डिनर कर पाएंगे, वरना तो जम जाना था मैंने भाई। तो दोस्तों अभी मैं कर लेता हूँ खुद को सर्व। चावल जो है ठंडे हो चुके हैं और ये सब्ज़ी जो है मैंने फिर से गर्म की थी। तो दोस्तों ये जो है 2025 की जो है पहली कैंपिंग वीडियो होने वाली है हमारी। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आय हाय हाय, क्या टेस्ट है भाई। मैं उल्टी चम्मच से खा रहा था मुझे पता ही नहीं भाई। तो मस्त सनसेट एंजॉय करने के बाद मैं जो है काफ़ी देर तक आग सेक रहा था। फिर उतने में जो है अंधेरा भी हो गया, फिर भूख भी काफ़ी ज़्यादा लगी थी। फिर मैंने सोचा कर लेते हैं डिनर, फिर उसके बाद सोएंगे, क्योंकि ऐसे भी बाहर काफ़ी ज़्यादा ठंड है। तो इतनी ठंड में क्या ही कर सकते हैं बाहर। तो टेंट के अंदर आ गया मैं। आय हाय, इसको तो मैंने चेक ही नहीं किया। ज़बरदस्त, हालांकि अंदर तक पूरा टेस्ट नहीं गया है मसालों का, पर तो देख सकते हो एकदम अंदर तक पका हुआ है।
दोस्तों पहले मैं अपना डिनर फिनिश कर लेता हूँ। ऑलराइट, फाइनली अपना डिनर हो चुका है। ऑलराइट, हाय हाय हाय। तो दोस्तों अभी जाके जो है थोड़ा सा सुकून मिला, क्योंकि इतनी ज़्यादा सर्दी थी ना, रात को भी बहुत ज़्यादा सर्दी थी। हाय हाय। तो आज की रात बहुत मुश्किल से कटी है मेरी भाई। विंटर में नाइट कैंपिंग करना भाई इतना इजी नहीं होता है यार। तो जाग तो मैं बहुत पहले गया था, पर मैं इंतज़ार कर रहा था धूप निकलेगी, उसके बाद ही मैं टेंट से बाहर आऊँगा। तब तक बिल्कुल नहीं आऊँगा, क्योंकि इतनी ज़्यादा सर्दी थी, टेंट के अंदर इतनी थी, तो बाहर की तो बात ही नहीं है भाई। तो अभी हम जलाते हैं आग वाग और चाय कॉफ़ी बनाते हैं। तो देख सकते हो दोस्तों, पानी रात को रखा था इसमें मैंने, और ये एकदम जम चुका है। ये भी जमा हुआ है भाई। तो दोस्तों रात में जो है यहाँ पीछे से कहीं से आवाज़ें आ रही थी, तो मैं चेक करने जा रहा हूँ ज़रा। देख सकते हो रात में वहाँ से आया हुआ है, और यहाँ से ऊपर ये भी वाले भी देख सकते हो। तो दोस्तों ये देख सकते हो। तो दोस्तों जहाँ पे अभी मैं हूँ ना, ये मेरी कैंप साइट से थोड़ा ही दूर है। तो भाई यार, तो दोस्तों रात में काफ़ी ज़्यादा आवाज़ें आ रही थी मुझे, और ये जो फुटप्रिंट है इनको देख क्लियरली लगता है कि ये जो है चीता के हैं। तो भाई साहब, तो दोस्तों देख सकते हो आप कितना ज़्यादा रिस्क लेना पड़ता है कंटेंट बनाने के लिए। तो ये कोई नॉर्मल व्लॉग तो है नहीं भाई यार। इसलिए यार अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक भी कर दो, और एक प्यारा सा कमेंट कर दो। दोस्तों आज मैं बनाने वाला हूँ नून चाय। सबसे पहले नमक, चाय पत्ती, तो दोस्तों नून चाय के साथ में कुलचा, आए हाय अलग ही स्वाद है भाई। तो ठंड काफ़ी ज़्यादा लगी थी, और ऐसे में चाय पीना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो गया था। ऑलराइट गाइस, तो अभी हम करते हैं अपनी पैकिंग और करते हैं अपने घर को। तो ऑलराइट दोस्तों, तो अभी हो चुके हैं हमारी पैकिंग कंप्लीट। तो अभी मैं निकल चुका हूँ अपने घर की ओर। तो अगर आप और चाहते हो कि मैं स्नो में कैंपिंग करूँ तो कमेंट में ज़रूर बताना। और बाकी अभी का व्यू देखो, आज मौसम साफ़ है, तो आज आपको क्लियर व्यू दिखेगा, देख सकते हो भाई औसम मौसम। तो अभी मैं यहाँ से जाने वाला हूँ, और या इसी के साथ मैं मिलता हूँ आपको जल्द किसी नए व्लॉग में।
टिल देन कीप चिलिंग, कीप वॉचिंग इरफान कैंपिंग व्लॉग। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।